हेलो बच्चों, लेट्स रीड दिस क्वेश्चन. द क्वेश्चन सेज बॉडी कैविटी विद ब्लड फाउंड इन आर्थ्रोपोड्स एंड मोलस्क इज. तो हमें यहाँ पे पूछा गया है कि जो हमारी बॉडी कैविटी है जिसके अंदर ब्लड प्रेजेंट होता है और कहाँ प्रेजेंट होती है, आर्थ्रोपोड और मोलस्क में प्रेजेंट होती है, उसको हम क्या कहते हैं. तो बात करेंगे अपने की कॉन्सेप्ट की. तो की कॉन्सेप्ट इसमें हमारा आ गया बॉडी कैविटी. जो आपकी बॉडी के अंदर जो कैविटी प्रेजेंट होती है उसको बॉडी कैविटी, और जिस बॉडी कैविटी के अंदर ब्लड प्रेजेंट होता है और उसको हम क्या कहते हैं, हीमोसील कहते हैं. उस बॉडी कैविटी को हम क्या कहते हैं, हीमोसील कहते हैं उसको. अब हीमो का मतलब क्या होता है, हीमो का मतलब होता है ब्लड. हीमो का मतलब क्या है, ब्लड है. एंड अगर सील की बात करते हैं तो कैविटी. तो आपकी ऐसी कैविटी जिसके अंदर ब्लड प्रेजेंट होता है. अब ये बात कर रहे हैं कि ये आर्थ्रोपोड्स और मोलस्क में प्रेजेंट होती है. तो आर्थ्रोपोड और मोलस्क में हम, अगर मैं एग्जांपल्स की बात करती हूँ यहाँ पे, आर्थ्रोपोड्स एंड मोलस्क ये क्या है, इनवर्टिब्रेट्स हैं. इनवर्टिब्रेट्स हैं. एंड इनके एग्जाम्पल्स की अगर मैं बात करती हूँ तो इसका एग्जाम्पल क्या आ जाएगा, कॉकरोच आ जाएगा आर्थ्रोपोड में, जो कि इंसेक्ट है, एक कॉकरोच है. और अगर मोलस्क की बात करती हूँ तो यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, पाइला आ जाएगा, पाइलास. एंड अब इसमें क्या हो जाएगा इसका कि जो आपकी हीमोसील्स है, हीमोसील्स की अगर मैं बात करती हूँ तो ये आपका क्या है, बॉडी हीमोसील एक आपकी क्या है, बॉडी कैविटी है. और ये क्या करती है, एक्सटेंशन ऑफ अ पार्ट ऑफ ब्लड सप्लाई. ये हीमोसील क्या करती है, ये जो कैविटी है आपकी, वो हीमोसील कैविटी है, ये आपका ब्लड सप्लाई करती है. ये क्या करेगी, ब्लड जो है वो इस कैविटी के थ्रू क्या करता है, पास ऑन होता है, और सारे ऑर्गन जो इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं वो बात करते हैं उसी ब्लड सप्लाई से और न्यूट्रिएंट्स लेते हैं. तो हमारे पास जो करेक्ट जो यहाँ पे जो फिलअप जो यहाँ पे आएगा, जो हमारा आंसर जो यहाँ पे आएगा वो आ जाएगा, क्या क्या प्रेजेंट है इसमें, हीमोसील. हमारा जो आंसर जो यहाँ पे आएगा, करेक्ट जो आंसर यहाँ पे आएगा वो आ जाएगा हीमोसील. होप यू अंडरस्टूड इट वेल. बेस्ट ऑफ लक.